Today we are going to start our chapter number 1. I hope you are well. Okay. And I don't know what are the chapters you completed right now, but we have to start from initially. Okay. Now, in solid state, you already discussed in your class 9th, 10th and 11th. Okay. Solid is one of the state of a matter. Okay. And these solids are differentiate from other two state of the matter like liquid and the gas. Okay, when you can say a solid is a solid, when you say a substance is a solid, because a substance is a solid if its melting point is above the room temperature. Okay, अगर किसी भी substance का melting point रूम टेम्परेचर से ज्यादा होता है अंडर एटमोस्फेरिक प्रेशर, देन यू कैन से दिस सब्सटेंस इज अ सॉलिड. ओके, एंड व्हाट आर द प्रॉपर्टीज विच मेक सॉलिड डिफर फ्रॉम द अदर टू स्टेट ऑफ द मैटर लाइक लिक्विड एंड अ गैस. यू ऑलरेडी स्टडीड इन क्लास 11 द प्रॉपर्टीज दीज आर. नंबर 1, इफ यू टॉक अबाउट अ सॉलिड, दे आर हार्डनेस. नंबर 2, द डेंसिटी, मेल्टिंग पॉइंट, boiling point, they are lustrous, they are good conductor of electricity, they have thermal conducting power. All of these properties make these substances as a solid, and these are the property which differentiate them from the other two state of the liquid or other two state of the matter. Okay, how these properties are solid constitute, because in case of a solid, the atoms or the particles, you can say, they are very closely packed. Okay, so in this chapter we will classify the solids on the basis of their close packing. Like if you take an example, I written here some of the topic you have to study in this chapter. Okay, but before that I am telling you what are solids. Like if you make a simple diagram of a solid, you say the in case of solid the particles are very closely arranged with each other, but now in 12th class you will say it is a close packing. More is the close packing, more is the good arrangement of the particles in a solid. Like अगर आपका स्कूल का बैग, अगर आप स्कूल के बैग को अपने को ठूस ठूस के उसमें कपड़े डाल दो, बुक्स भर देते हैं, ठीक है, और पूरा का पूरा उसका स्पेस आप यूटिलाइज कर लेते हैं, तो इसका मतलब ये कि आपने उस बैग के अंदर पूरा स्पेस यूटिलाइज किया. और जब आप उसको पूरा फिल कर देंगे तो आप देखना बैग को कितना वो उसका वेट बढ़ जाएगा, उसके अंदर हार्डनेस आ जाएगी. यूजिंग द एवरेज स्पेस ऑफ द बैग, ऐसा ही क्या होता है इफ यू हैव अ सॉलिड. लाइक इफ यू टेक एन एग्जांपल ऑफ दिस सॉलिड स्ट्रक्चर, इट हैज अ डेफिनेट शेप एंड डेफिनेट वॉल्यूम एंड डेफिनेट स्ट्रक्चर. व्हाई? बिकॉज़ द एटम्स आर वेरी क्लोजली पैक्ड इन दिस स्ट्रक्चर. लिक्विड के केस में ऐसा नहीं होता है. लिक्विड के केस में क्या होता है, द पार्टिकल्स आर रैंडमली मूव, ठीक है, उससे ज्यादा होता है गैस के केस में. क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड्स, what are the solids we have, if you talk about ionic solid, if you talk about molecular solids, if you talk about non-metallic solid, if you talk about covalent solids, so these are the classification of a solid. Now as well as you have to study the crystalline solids as well and the amorphous solids. These are two categories also we have to study in this chapter, the crystalline solids and the amorphous solids. And further we have to move for the crystalline solids. What are the properties of crystalline solids and how you will classify the crystalline solids? And if we have a crystalline solid, it means these crystals made up by lattices. Okay, तो lattice structure बनाते हैं, और उस lattice structure को बनाने के लिए हमारे पास एक cubic structure होता है जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा, unit shell. ठीक है, उस unit shell के अंदर हम number of particles calculate कर सकते हैं, और पूरे crystal के अंदर भी हम number of particles calculate कर सकते हैं by using the अरेंजमेंट ऑफ द पार्टिकल्स, के हाउ दे आर अरेंज, वेयर दे आर पॉइंटेड, ठीक है, किस पॉइंट पर वो हैं. एंड इन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर्स वी विल ऑल्सो स्टडी द कोऑर्डिनेशन नंबर. कोऑर्डिनेशन नंबर हम पढ़ेंगे, ये भी आपका एक टॉपिक है. कोऑर्डिनेशन नंबर ये इस तरीके से, जैसे मान लो मैं सेंटर में खड़ा हूं और मेरे चारों तरफ चार लोग खड़े हैं, ठीक है, और उन चारों लोगों को मैंने, वो चारों लोगों में से ऐसे टच होके खड़े हुए हैं, एक मेरे आगे, एक साइड में और एक साइड, तो मेरा कोऑर्डिनेशन नंबर जो होगा वो 4 होगा. इट मीन्स how many atoms are arranged the central atom or surrounds the central atom. Like if you see this, ये पार्टिकल है मेरे पास, इस पार्टिकल को मैं चार तरफ से ऐसे
चार पार्टिकल्स ने घेरे हुए हैं, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया, 1, 2, 3 and 4, ये इसका कोऑर्डिनेशन नंबर हो गया। तो इसको हम बाद में भी डिस्कस करेंगे। ओके, तो हमारा टॉपिक है बेटा क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड्स, क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड्स। ओके, फ्रॉम हियर वी विल क्लासिफाई अवर सॉलिड्स इनटू टू कैटेगरी, ठीक है। एंड दिस क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड्स डिपेंडिंग, किस चीज पे डिपेंड करता है बेटा, डिपेंडिंग ऑन डायमेंशन, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन, हम डायमेंशन यहां पे यूज करेंगे, ठीक है। इस डायमेंशन के अंदर जो हमारे पार्टिकल्स होंगे वो कैसे अरेंज होंगे, डायमेंशन, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन डायमेंशन एंड इस डायमेंशन के अंदर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स, इस डायमेंशन के अंदर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स। ओके, नाउ ऑन द बेसिस ऑफ दिस डायमेंशन एंड अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स हम बोलेंगे इसको एक तो अमोर्फस सॉलिड और दूसरा हम इसको करेंगे क्रिस्टलाइन सॉलिड, अमोर्फस सॉलिड एंड क्रिस्टलाइन सॉलिड। ओके, नाउ क्वेश्चन ये आता है कि व्हाट इज अमोर्फस एंड व्हाट इज क्रिस्टलाइन, नेक्स्ट दिमाग में यही क्वेश्चन आ रहा होगा कि अमोर्फस क्या होता है, क्रिस्टलाइन क्या होता है, ठीक है। अमोर्फस का मतलब क्या होता है, अमोर्फस का मतलब होता है अमोर्फ, यहां पर जो अमोर्फ वर्ड है वो क्या बताता है आपको, अमोर्फ वर्ड बताता है बेटा क्या कह सकते हैं, अमोर्फ वर्ड मतलब क्या बताता है बेटा आपको, यहां पर शेपलेस, इसके अंदर कोई शेप नहीं होती, ठीक है। और अगर मेरे पास कोई शेपलेस स्ट्रक्चर है इसका मतलब क्या है कि ये अमोर्फस सॉलिड्स वो सॉलिड्स होंगे जिसके अंदर इररेगुलर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स होगा, ठीक है, इररेगुलर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स, ये आप कह सकते हैं यहां पे, ठीक है। अमोर्फस के केस में एक प्रॉपर्टी ये होगी, ठीक है, और यहां पे कोई आपके पास वेल डिफाइंड ज्योमेट्री नहीं होगा, विदाउट एनी शेप एंड ज्योमेट्री, ठीक है। अगर आपके पास कुछ ऐसा है तो आप क्या कह सकते हैं, आप कह सकते हैं कि आपके पास कोई रेगुलर शेप नहीं है, ठीक है, और ना ही एंड कोई ज्योमेट्री भी नहीं है, क्योंकि हमारे पास अरेंजमेंट हमें पता ही नहीं है कि कौन सा पार्टिकल कहां पे है, उसकी पोजीशन क्या है, ठीक है, वो कहां पे सिचुएटेड है, कहां पे वो लोकेटेड है। तो उसके बेसिस पे अगर आप, क्योंकि अगर आप किसी भी चीज को बोलते हैं कि इट हैज स्पेसिफिक ज्योमेट्री, इसका मतलब ये है कि यू आर लोकेटिंग द एटम्स किसी भी स्ट्रक्चर के अंदर, वो अमोर्फस सॉलिड के अंदर नहीं होता, ठीक है। बट अगर आप क्रिस्टलाइन सॉलिड की बात करेंगे तो क्रिस्टलाइन सॉलिड में क्या होगा, सॉलिड विथ arranged, very well ordered arranged, solids with ordered arrangement, ordered arrangement of particles, okay, तो यहां पे orderly arranged होगा, ठीक है, and with regular what, three dimensional arrangement। ओके, तो दिस इज अ वेरी बेसिक पॉइंट इन बिटवीन अमोर्फस सॉलिड एंड अ क्रिस्टलाइन सॉलिड। अगेन आई एम रिपीटिंग, अमोर्फ मींस शेपलेस, दिस मींस इररेगुलर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स, इफ वी हैव अ इररेगुलर अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स दे डू नॉट हैव अ रेगुलर शेप एंड ज्योमेट्री, बट इन केस ऑफ अ क्रिस्टलाइन सॉलिड दे हैव ऑर्डर्ड अरेंजमेंट एंड ऑफ पार्टिकल्स एंड ऑल्सो दे विल, इफ दे हैव अ ऑर्डर्ड अरेंजमेंट इट मीन्स इट इज अ 3D अरेंजमेंट। क्लियर, कोई डाउट है बेटा यहां पे? नाउ वी विल स्टार्ट द डिफरेंसेस बिटवीन द क्रिस्टलाइन एंड द अमोर्फस सॉलिड। क्लियर बेटा, तो यहां पे हम तीन कॉलम बनाते हैं। सबसे पहला कॉलम बनाते हैं प्रॉपर्टीज के बेसिस पे, ठीक है, व्हाट आर द प्रॉपर्टीज वी हैव टू यूज टू क्लासिफाई, टू डिफरेंशिएट द क्रिस्टलाइन एंड द अमोर्फस सॉलिड। नेक्स्ट हम कॉलम यूज करेंगे क्रिस्टलाइन सॉलिड के लिए, ठीक है, यहां पर हम क्रिस्टलाइन के पॉइंट लिखेंगे एंड नेक्स्ट जो कॉलम यूज करने वाले हैं वो यूज करने वाले हैं अमोर्फस सॉलिड के लिए। क्लियर, अमोर्फस सॉलिड। नाउ फर्स्ट पॉइंट, वी आर डिफरेंशिएट दीज क्रिस्टलाइन एंड अमोर्फस ऑन द बेसिस ऑफ क्रिस्टल ज्योमेट्री, क्रिस्टल ज्योमेट्री के बेसिस पे हम इसको
डिफरेंशिएट करेंगे, ठीक है, कि आपकी जो क्रिस्टल होगी उसकी ज्योमेट्री क्या होगी, ठीक है। एंड इफ यू टॉक अबाउट क्रिस्टलाइन सॉलिड, दीज हैव अ डेफिनेट क्रिस्टल शेप ड्यू टू ऑर्डरली अरेंज्ड एटम्स इन थ्री डायमेंशन, क्लियर। तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, दीज हैव ए डेफिनेट क्रिस्टल शेप, व्हाई, बिकॉज ड्यू टू ऑर्डरली अरेंज्ड पार्टिकल्स इन थ्री डी थ्री डायमेंशन, इसमें ऐसा नहीं होता, ठीक है। दे डू नॉट हैव ऑर्डर्ड अरेंजमेंट, ठीक है, इसके अंदर ऐसा नहीं है। तो दिस इज द फर्स्ट पॉइंट ऑन द बेसिस ऑफ द क्रिस्टल ज्योमेट्री। नंबर टू इज मेल्टिंग पॉइंट के बेसिस पे भी आप बेटा क्रिस्टलाइन और अमोर्फस सॉलिड को डिफरेंशिएट कर सकते हैं। इफ वी हैव अ क्रिस्टल, वेरी यूनिक पॉइंट, इफ वी हैव अ क्रिस्टल दे हैव शार्प मेल्टिंग पॉइंट, इनके पास शार्प मेल्टिंग पॉइंट होता है बेटा, ठीक है। अभी मैं इस पॉइंट को क्लियर करूंगा। दे डू नॉट हैव शार्प मेल्टिंग पॉइंट। शार्प मेल्टिंग पॉइंट का मतलब क्या है बेटा, इनके पास रेंज होता है, ठीक है, इनके पास शार्प मेल्टिंग पॉइंट। अगर आप छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, आपका जो शुगर क्रिस्टल होता है, अगर उसको आप गर्म तवे के ऊपर डाल दें, तो आपने देखा होगा जब वो बॉक्स के अंदर है उसका स्ट्रक्चर मेंटेन है, जैसे ही आप उसको गर्म तवे के ऊपर अंदर डालेंगे तो उसका जो मेल्टिंग पॉइंट होगा वो क्या होगा, कुछ नहीं होगा, उसका स्ट्रक्चर डैमेज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर है, जिसका जो शुगर क्रिस्टल है, उसकी स्टेबिलिटी पर्टिकुलर किस पे थी, टेम्परेचर पे थी। जैसे ही आप उसके टेम्परेचर के उसके ऊपर लेके गए, उसका जो क्रिस्टल लैटिस था वो क्या हो गया, डिस्टोर्ट हो गया। दैट्स वाई एवरी क्रिस्टल हैज अ शार्प मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। बेसिकली वी टॉक अबाउट नॉट बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट, क्लियर है बेटा। तो ये पॉइंट इसके लिए था। यहां पे रेंज होगा, रेंज का मतलब यू कैन से फ्रॉम 30 to 80 डिग्री सेल्सियस, फ्रॉम 50 to 100 डिग्री सेल्सियस, इसके केस में ऐसा होता है। अगर इसके केस में 50 डिग्री सेल्सियस है तो ये 50 डिग्री सेल्सियस पे ही स्टेबल रहेगा। अगर आप इसको 50 से कम कर दोगे या 50 से ज्यादा कर दोगे तो इसका स्ट्रक्चर जो होगा, क्रिस्टल का जो स्ट्रक्चर होगा वो डैमेज हो जाएगा, क्लियर। नाउ नेक्स्ट थर्ड, ऑन द बेसिस ऑफ फिजिकल स्टेट, फिजिकल स्टेट के बेसिस पे भी आप इसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप क्रिस्टलाइन सॉलिड की बात करते हैं तो दे हैव हार्ड एंड रिजिड, ये आप यहां पे बोलेंगे, ठीक है। बट इसके केस में क्या है, इसके केस में ये आपके कंपैरेटिवली सॉफ्ट होते हैं एंड इसके अंदर इतने ज्यादा रिजिड भी नहीं होंगे, ठीक है। सॉफ्ट and not very rigid, okay। Now fourth point is basically on the basis of the symmetry। अगर आप इसमें symmetry की बात करें तो symmetry के basis पे आप crystalline solid के लिए क्या बोलेंगे, ठीक है। तो यहां पे एक तो plane of symmetry हम use करें crystalline solid को differentiate करने के लिए, हम तीन पॉइंट यूज करेंगे, एक प्लेन ऑफ सिमेट्री, सेंटर ऑफ सिमेट्री एंड एक्सिस ऑफ सिमेट्री, ठीक है। तो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हैव नंबर वन प्लेन ऑफ सिमेट्री, ओके। नंबर टू सेंटर ऑफ सिमेट्री। नंबर थ्री क्या लिखेंगे, एक्सिस ऑफ सिमेट्री, जो मैंने आपको भी बताया, एक्सिस ऑफ सिमेट्री। बट इसके केस में क्या है, दे डू नॉट हैव एनी एलिमेंट ऑफ सिमेट्री, ठीक है। अमोर्फस सॉलिड डू नॉट हैव एनी एलिमेंट ऑफ सिमेट्री,
एलिमेंट ऑफ सिमेट्री. व्हाट इट बेटा? नाउ एट द फिफ्थ पॉइंट में आप क्या बोल सकते हैं? एग्जाम्पल. एक एग्जाम्पल हम यहाँ पे देंगे. एग्जाम्पल के बाद में मैं आपको एक पॉइंट और बताऊंगा, आइसोट्रोपिक एंड आइसोट्रोपिक नेचर, वो डिस्कस करेंगे फिफ्थ. उसको हम अलग से डिस्कस करेंगे, आइसोट्रोपिन एंड आइसोट्रोपिन क्रिस्टल एंड द अमोर्फस सॉलिड. इसलिए मैं उसको यहाँ पे नहीं लिखवा रहा. तो यहाँ पे अगर आप एग्जाम्पल लिखना चाहें तो क्या एग्जाम्पल लिख सकते हैं? एग्जाम्पल्स में नंबर वन इसके अंदर एक एग्जाम्पल आ सकता है जिंक सल्फाइड. जिंक सल्फाइड आप इसमें बोल सकते हैं, ठीक है. सीजियम ब्रोमाइड, ये आपका क्रिस्टल हो गया, ठीक है. NaCl, ये आपका क्रिस्टल हो गया, ठीक है बेटा. NaCl भी आपका क्रिस्टल में होता है. और आप सीजियम के और भी कैल्शियम फ्लोराइड ले सकते हैं, कैल्शियम फ्लोराइड का क्रिस्टल आपका हो गया, ठीक है. तो ये कुछ एग्जाम्पल्स है जो आप क्रिस्टलाइन सॉलिड्स के में पढ़ेंगे, ठीक है. वैसे तो इतना इसमें डेरिवेशन वगैरह आपको कुछ नहीं करना, बट एग्जाम के लिए आपको याद रखना है कि दिस टाइप ऑफ सॉलिड विल शो अ क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर, ओके. अगर आप अमोर्फस सॉलिड की बात करें, जो भी आपका ग्लास है, रबर है या प्लास्टिक है, रबर, ग्लास और प्लास्टिक, ये तीनों के तीनों और भी है एग्जाम्पल्स, ठीक है. ये तीनों के तीनों आपके किसके अंदर आएंगे बेटा? अमोर्फस सॉलिड के अंदर आएंगे, ठीक है. तो इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक हम करने वाले हैं वो करने वाले हैं एनआइसोट्रोपी एंड आइसोट्रोपिक नेचर. डिफरेंशिएट आइसोट्रोपिक एंड एनआइसोट्रोपिक नेचर ऑफ द सॉलिड्स. उसके बाद हम डिस्कस करेंगे ट्रू सॉलिड्स एंड स्यूडो सॉलिड्स के बीच में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है. तो फर्स्ट वी विल डिस्कस आइसोट्रोपिक एंड एन आइसोट्रोपिक. क्लियर बेटा? आइसो मीन्स सिमिलर and NiSO means different. NiSO means different. Okay. Isotropic property basically shown by amorphous solids. Amorphous solids. And anisotropy is shown by crystalline solids. Now the question is, what is anisotropy, what is isotropy? Clear? सबसे पहले हम क्रिस्टलाइन के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि वो आपको थोड़ा जल्दी क्लियर हो जाएगा, ठीक है. एनआइसोट्रोपिक का मतलब होता है डिफरेंट. जैसे मैंने आपको बताया कि जो क्रिस्टल होगा, अगर इफ यू टेक एन एग्जाम्पल ऑफ NaCl, ओके, तो NaCl के अंदर Na एटम भी है, Cl भी है, ठीक है. Na का जो साइज होता है वो छोटा होता है, क्लोरीन का साइज थोड़ा सा बड़ा होता है, ठीक है. तो इसमें जो अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स होगी वो क्या होगी? डिफरेंट होगी. अगर आप थ्री डायमेंशन के अंदर अलग अलग एक्सिस में उनकी प्रॉपर्टीज कैलकुलेट करना चाहें, एक्स एक्सिस में, वाई एक्सिस में या फिर जेड एक्सिस में, अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल्स अलग होने की वजह से, मींस आयंस की अरेंजमेंट अलग होने की वजह से, उनकी जो प्रॉपर्टीज है तीनों एक्सिस के अंदर क्या आएंगी? डिफरेंट आएगी. इसका मतलब इफ यू वॉन्ट टू कैलकुलेट और इफ यू वॉन्ट टू फाइंड आउट द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द क्रिस्टल, क्लियर. If you want to find out the physical properties of the crystal in different direction, okay, and in different direction these physical properties coming different, then you can say it is a an isotropic nature of that substance. Clear hua beta? So you can write here crystalline. You can write here crystalline solid. हमने वैसे लिख ही दिया यहाँ पे. You can say here when. Some of the physical properties are different, ठीक है. Physical properties are different in different direction. In different direction of the crystal, then you can say it is a an isotropic nature of that. अब इसमें क्वेश्चन ही आ जाता है कि आपके दिमाग में आ रहा है कि वो कौन सी फिजिकल प्रॉपर्टी है, जैसे कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है. प्रॉपर्टीज में एग्जाम्पल में जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है, या फिर आपका जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस होगा, क्योंकि आयन्स अलग अलग होंगे, सोडियम आयन होगा, क्लोरीन आयन होगा, ठीक है. तो उसके केस में तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस आप बोल सकते हैं यहाँ पे, ये आपका डिफरेंट आ सकता है, मतलब इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी,
इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ये आप क्या लगा सकती है, ठीक है। तो ये सारा मिला के आपको क्या दे देगा, एन आइसोट्रोपिक करेक्टर देगा। अगर आप इसको डायग्रामेटिकली देखें बेटा, मैं यहाँ पे दो टाइप के आइटम ले रहा हूं, ठीक है। मान लो मैंने यहाँ पे ये इस तरीके से अरेंजमेंट ले लिया एक, ठीक है बेटा, ये ऐसे दिख रहा है आपको, इस तरीके से मैंने यहाँ पे अरेंजमेंट ले लिया ये ऐसे करके, ऐसे करके। अब देखिएगा आप कैसे डिफरेंट आ रही है। मान लो अगर आप इसको इस डायरेक्शन में कैलकुलेट करें तो यहां पे सेम टाइप के आइटम आएंगे। अगर आप इसको इस डायरेक्शन में कैलकुलेट करें ऐसे तो डिफरेंट आ रहे हैं, अगर आप इसको ऐसे कैलकुलेट करें तो डिफरेंट आ रहे हैं। तो इसका मतलब अरेंजमेंट ऑफ एटम्स जो है वो अपनी लोकेटेड है, इसलिए हम बोलते हैं दे हैव शार्प मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट, बिकॉज यहाँ पे जो एटम्स जो आयंस हैं वो आपके पर्टिकुलरली अरेंज्ड हैं पर्टिकुलर पोजीशन पे, ठीक है। तो अगर आप ऐसे निकाले, ऐसे प्रॉपर्टी निकाले, ऐसे प्रॉपर्टी निकाले, क्या पता एक बार सारे सोडियम आयन आ जाए, क्या पता एक बार सारे क्लोरीन आ जाए, क्या पता सोडियम क्लोरीन ऐसे आ जाए, तो इसीलिए उनकी प्रॉपर्टीज जो होंगी, इसलिए उनकी जो प्रॉपर्टीज जो होंगी वो सारी क्या आएंगी, डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट आएंगी, ठीक है। तो ये आपकी वन ऑफ द प्रॉपर्टी विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम, क्लियर। एनआइसोट्रोपी इसको छोटा सा ऐसे देख लिया हमने, इसको मान लिया। अब अमोर्फस सॉलिड के अंदर ये क्या होगा, बस यहाँ पे हमारा सारा वर्ड सेम रहेगा, व्हेन सम ऑफ द फिजिकल प्रॉपर्टीज आर डिफरेंट, यहाँ पे हमें लिखा है डिफरेंट, तो यहाँ पे हम सिर्फ एक वर्ड यूज कर देंगे क्या, सेम, ठीक है, सेम इन डिफरेंट डायरेक्शन, ठीक। किसी भी डायरेक्शन में आप निकालो, हर डायरेक्शन में आपकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं लाइक रिफ्रेक्टिव इंडेक्स है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस, वो सिमिलर आएंगे, ठीक है बेटा। जैसे एक छोटे से एग्जांपल इसमें लेके चलते हैं, जैसे आपके पास ए और बी है, ठीक है, ए एंड बी, ये आपके पास दो है पार्टिकल्स। अब अगर आप रेंडमली ये अरेंज्ड, क्योंकि हमने क्या बोला, दे आर लेस ऑर्डर्ड अरेंज्ड, ये हाईली ऑर्डर्ड अरेंज होते हैं, तो इसमें क्या हुआ, ए बी ए बी ए बी, कोई भी कहीं पर भी हो सकता है, ठीक है, ए बी ए बी ए बी ए ए। तो ऑन एन एवरेज अगर आप मान लो ऐसे निकाले ऑन मीन, ऐसे निकाले ऑन मीन क्या होगा, ए बी वी हैव चांसेस के सिमिलर आए, ठीक है, तो मोस्ट ऑफ द चांसेस की हमारे पास सेम वैल्यूज आए, ए और बी जितने ऐसे आ रहे हैं और भी ऐसे इतने ए बी आ रहे हैं, ऐसे भी ए बी ऊपर से नीचे की तरफ ए बी सेम आ रहे हैं, तो इसलिए हम बोलते हैं कि द फिजिकल प्रॉपर्टीज लाइक इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी एंड द रिफ्लेक्टिव इंडेक्स विल बी सिमिलर इन ऑल द डायरेक्शंस, ठीक है। तो दिस इज व्हाट आइसोट्रोपिक एंड एन आइसोट्रोपिक कैरेक्टर ऑफ अ आइसोट्रोपिक एंड एनआइसोट्रोपिक डिफरेंस बिटवीन द क्रिस्टल एंड द अमोर्फस सॉलिड, क्लियर। अब जो ट्रू सॉलिड होता है, आपने ट्रू सॉलिड में पढ़ा है, ट्रू सॉलिड क्या होते हैं, ट्रू सॉलिड दे हैव डेफिनेट शेप एंड डेफिनेट वॉल्यूम, आप क्या पढ़ते हैं, यही पढ़ते हैं, ठीक है। बट अगर आप इसको डिस्कस करें किसके साथ में, ये देखिए अब यहां पे अब डिस्कस करते हैं ट्रू सॉलिड और स्यूडो सॉलिड्स, ठीक है। स्यूडो सॉलिड्स आर बेसिकली कंसिडर एज फॉल्स सॉलिड्स, इनको हम फॉल्स सॉलिड्स भी बोलते हैं, मतलब ये सॉलिड्स तो हैं बट इनके पास कुछ अलग से है जिसको जिसकी वजह से इनको क्या बोलते हैं, दे कंसिडर एज स्यूडो सॉलिड्स। ट्रू सॉलिड्स में व्हेन वी से इट्स अ सब्सटेंस इज सॉलिड बिकॉज दे हैव डेफिनेट शेप एंड डेफिनेट वॉल्यूम, यही बोलते हैं, ठीक है। तो जो आपके क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हैं, एवरी टाइम वी सेइंग द क्रिस्टल्स हैव अ शार्प मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट, इट मींस व्हाट, दे आर ट्रू सॉलिड्स, दे मेंटेनिंग द स्ट्रक्चर, क्रिस्टलाइन सॉलिड्स। बट अगर आप स्यूडो सॉलिड्स में एग्जाम्पल की बात करेंगे तो जो भी आपका अमोर्फस होता है, अमोर्फस सॉलिड जो है वो आपका स्यूडो सॉलिड्स में आता है, क्यों। इसका एग्जाम्पल ग्लास, आपने देखा होगा बेटा, जैसे मान लो आपके पास विंडो पेन है, ठीक है, अब इसके अंदर हम ग्लास फिक्स कर देते हैं, क्या होता है, इस ग्लास के पास एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है, जैसे जैसे सनलाइट इसकी ग्लास के ऊपर पड़ेगा, ठीक है, एज द सनलाइट कम्स टू द ग्लास दिस ग्लास स्टार्ट मेल्टिंग, ठीक है, इट हैज अ टेंडेंसी टू मेल्ट
फ्रॉम टॉप टू बॉटम, यहां पे ये आपका बॉटम हो गया, ठीक है। तो आफ्टर फ्यू इयर्स लाइक 5 साल 10 साल बाद क्या होगा, इसका जो यहां पे थिकनेस होगा, ऊपर से ये ग्लास थिनर हो जाएगा बेटा, और नीचे से ये ग्लास जो होगा वो थिक हो जाएगा, फिक्स हो जाता है, जिसकी वजह से ग्लास आपका विंडो पैन के अंदर, ठीक है। तो यही प्रॉपर्टी इसको क्या बना देती, व्हेन यू फिक्स द ग्लास इट इज अ सॉलिड, बट एज द टेम्परेचर इंक्रीज, एज द टाइम पीरियड इंक्रीज, इट मीन्स वॉट, इट मीन्स दी स्टार्ट, इट स्टार्ट द ग्लास स्टार्टिंग मेल्टिंग फ्रॉम टॉप टू बॉटम, ड्यू टू विच द अपर पार्ट बिकम थिनर एंड द लोअर पार्ट बिकम थिकर, ठीक है। जिसकी वजह से हम इसको क्या बोलते हैं, फॉल्स सॉलिड, क्योंकि पहले स्ट्रक्चर कुछ और था, अब स्ट्रक्चर कुछ और है, और यही प्रॉपर्टी ग्लास को मिल्की भी बनाती है, ठीक है। मिल्कीनेस ऑफ द ग्लास जो आता है वो इसी प्रॉपर्टी के कारण ग्लास के अंदर डेवलप होता है, ठीक है बेटा। तो दिस इज व्हाट ट्रू सॉलिड एंड सॉलिड्स के बीच में डिफरेंस, के व्हाट इज अ ट्रू सॉलिड, व्हाट इज अ क्रिस्टलाइन सॉलिड। तो इसमें आप वही सेम एग्जांपल डाल सकते हैं, ग्लास हो गया, रबर हो गया, इसमें आप क्रिस्टलाइन सॉलिड में एग्जांपल वही आपके NaCl, जिंक सल्फाइड, कैल्शियम फ्लोराइड, जितने भी आपके सॉलिड आप यूज करते हो, ठीक है। ओके, आवर नेक्स्ट टॉपिक इज द क्लासिफिकेशन ऑफ द क्रिस्टल। ओके, क्लासिफिकेशन ऑफ द क्रिस्टल ऑन द बेसिस ऑफ नेचर ऑफ बॉन्डिंग, क्लियर, कि विच टाइप ऑफ बॉन्डिंग वी हैव एंड ऑन द बेसिस ऑफ बॉन्डिंग हाउ वी कैन क्लासिफाई द क्रिस्टलाइन सॉलिड्स इटसेल्फ। तो वी हैव फोर कैटेगरीज, फर्स्ट वन इज आयनिक सॉलिड, सेकंड इज मोलिकुलर सॉलिड, थर्ड वन इज कोवलेंट सॉलिड एंड द फोर्थ वन इज मेटालिक सॉलिड। नाउ व्हाट आर आयनिक सॉलिड्स, आयनिक सॉलिड्स क्या होते हैं बेटा, इफ यू टॉक अबाउट आयनिक सॉलिड्स, लेट्स टेक एन एग्जाम्पल NaCl, इट इज आयनिक सॉलिड बिकॉज इट्स कंटेन आयन्स, पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयन्स। तो इफ यू हैव आयनिक सॉलिड्स, इट मीन्स वॉट, इट इज अ वेल अरेंज्ड स्ट्रक्चर, Na प्लस Cl माइनस Na प्लस, वी जस्ट सेम, इट्स अ टू डायमेंशनल थिंग राइट नाउ, NaCl, Cl, Na, Cl माइनस, Na प्लस, इस तरीके से आपका सॉलिड के अंदर अरेंजमेंट होगा। नाउ इफ यू हैव आयनिक सॉलिड, इट मीन्स वॉट, These ions are stabilized together by the electrostatic force of attraction. ठीक है, that which providing the stability to that structure. Now, अगर आप इसके अंदर और भी examples देखना चाहें ionic solids के अंदर, तो आप examples क्या क्या दे सकते हैं, All the ionic compounds which contain ions. Okay, जैसे कि NaCl आपने यूज कर लिए यहाँ पे, आप lithium fluoride आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं, lithium fluoride के साथ में आप यहाँ पे sodium sulfate, ये भी एक आपका ionic solid है, ठीक है। और एन नंबर ऑफ एग्जांपल्स भी है, और भी है, जैसे आप सोडियम नाइट्रेट, NaNO3, पॉजिटिव आए, नेगेटिव आए, तो ये सब थ्री डायमेंशन में क्या बनाते हैं बेटा, लैटिस क्रिएट करेंगे, ठीक है, लैटिस क्रिएट करेंगे। यू कैन सी बाय द अरेंजमेंट ऑफ आयंस, यू कैन रीड द प्रॉपर्टीज ऑफ द डिफरेंट आयनिक कंपाउंड्स। ओके, नाउ नेक्स्ट जो है वो आता है आपका मोलिकुलर सॉलिड। मोलिकुलर सॉलिड देखो, मोलिकुलर वर्ड में आपको यहाँ पे पता लग रहा होगा कि इफ वी टॉक अबाउट मोलिकुलर स्ट्रक्चर्स, तो वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट हेयर लिक्विड, ओके, वी आर टॉकिंग अबाउट हेयर गैसेस। ओके, इफ वी टॉक अबाउट मोलिकुलर सॉलिड्स, द कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट ऑफ मोलिकुलर सॉलिड्स आर द मोलिक्यूल इटसेल्फ। ओके, तो एक्सेप्ट इन सॉलिड और नोबल गैसेस वेयर द यूनिट्स आर एटम्स, ओके, एंड द फोर्स विच होल्ड द स्ट्रक्चर, विच होल्ड द स्ट्रक्चर ऑफ द क्रिस्टल्स आर द वीक वैंडरवॉल फोर्सेस। ओके, और ड्यू टू वीक वैंडरवॉल फोर्सेस द मोलिकुलर सॉलिड्स आर सॉफ्ट एंड दे आर इजिली वेपोराइज। लाइक इफ यू टेक एन एग्जाम्पल ऑफ कैम्फर, कैम्फर इज अ सॉलिड, बट जैसे आप कैम्फर को ऐसे किसी भी सरफेस पे रख देंगे, तो आफ्टर सम टाइम इट विल वेपोराइज। इट मीन्स वॉट, इट मीन्स द बॉन्डिंग विच प्रेजेंट इन कैम्फर, दैट इज वीक वैंडरवॉल फोर्सेज इज देयर। वी हैव अदर एग्जाम्पल्स ऑल्सो, लाइक इफ यू टॉक अबाउट सोलिड कार्बन डाइऑक्साइड, इफ यू टॉक अबाउट आइस, इफ यू टॉक अबाउट शुगर, इफ यू टॉक अबाउट आयोडीन, ऑल ऑफ दीज कम्स इन मोलिकुलर सॉलिड। ओके, नाउ तो एक छोटा सा थोड़ा थोड़ा आपको पढ़ना है इसके अंदर, एंड नेक्स्ट इज कोवलेंट सॉलिड। इफ यू टॉक अबाउट डायमंड, ग्रेफाइट, ऑल ऑफ दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ कोवलेंट सॉलिड्स, एंड कोवलेंट सॉलिड्स बेसिकली आर कनेक्टेड बाय द कोवलेंट बॉन्ड विच इज फॉर्म्ड बाय द शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। ओके,
Now, if you read about the catenation property of a carbon, because of the catenation property of carbon, these carbon atoms make a huge network, giant network. Like, if you see the structure of graphite, if you see the structure of diamond, if you see the structure of fullerenes, they are huge structure, contains 60 carbon, 70 carbons. Okay? And this is due to why? Because the carbon atoms have, and the other atoms which are combining in other molecules, they have similar kind of electronegativities. Okay? Now, and the last is the metallic solids. If you talk about metallic solids, we mainly go for the D block elements, copper, nickel, zinc, and other elements. Now, these elements have large number of unpaired electrons, and they are good, act as good catalyst. They act as good alloy formation may help karega, and they have good paramagnetic behavior, which is due to the presence of unpaired electrons. Okay, and they have positive holes also, they have negative hole also. For next class, we will discuss and we will start with the crystal lattice and the unit shell. Okay, so what you have to do in your homework, you just go through the reading, read words, what are the words in your textbook, NCERT, and if you're facing some problem in some few words, then let me know in next class, and just go through first, try to understand the concept, what we have to study in solid chapter. Okay, thank you so much, stay well and be healthy, thank you.